तो यहाँ पर हमारे सामने आप देख पा रहे हैं ये हमारा दिव्या कंपनी का जो हमारा 2000 वाट का इंडक्शन कुकर आता है। तो इसमें देखिए जब हमारा कस्टमर लेके आया तो बोल रहा है इसमें जो कूलिंग फैन है उसके अंदर से हमारा साउंड निकल रहा है और कोई बार फैन हमारा रुक के चल रहा है। तो इसमें कौन सी एरर है? तो देखिए यहाँ पर मैं आप लोगों को पहले यहाँ पर इंडक्शन कुकर को यहाँ पे सीरीज़ में सप्लाई देके मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। देखिए यहाँ पर मैं सप्लाई दिया और यहाँ से ऑन किया, देखिए, और फंक्शन किया। देखिए यहाँ पर हमारा जो कूलिंग फैन है वो हमारा देखिए कि यहाँ पर मैं मेटल को यहाँ पे रख देता हूँ। देखिए यहाँ पर जो हमारा कूलिंग फैन है वो हमारा यहाँ पर सुन सकते हैं आप, यहाँ पे कूलिंग फैन से हमारा साउंड निकल रहा है। कोई बार हमारा साउंड निकल रहा है जो ऐसे हमारा साउंड निकल रहा है कूलिंग फैन से, ये हमारा किस कारण से हो रहा है। तो मैं पहले यहाँ पे सप्लाई को यहाँ से डिस्कनेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर जो इंडक्शन कुकर की जो हालत है आप लोगों को देख सकते हैं। यहाँ पर तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके जो अंदर की जो यहाँ पे देखिए बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे देखिए मस्टर आ गए और बालू और धूल यहाँ से कुछ ज़्यादा यहाँ पे देखिए हमारा कुछ फैन में भी यहाँ पे देख सकते हैं आप धूल जमा हो गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रॉपर्ली। तो पहले यहाँ पर इंडक्शन कुकर को मैं अच्छे से यहाँ पे साफ़ कर दूंगा। देखिए यहाँ पर कंट्रोल पैनल में भी हमारा यहाँ पर देखिए बहुत ही ज़्यादा हमारा मॉइस्चराइज़र के कारण से यहाँ पर जो हमारा कूलिंग फैन है इसके अंदर प्रॉब्लम हो रहा है, शायद मुझे ऐसा लग रहा है। तो पहले हम इसको क्लीनिंग करके अच्छे से यहाँ पे क्लीन करेंगे। देखिए यहाँ पर तो क्लीन करने के बाद हम फिर से हम टेस्ट करेंगे। यहाँ पर जो इंडक्शन कुकर की जो प्रॉब्लम था, यहाँ पर हमारा कूलिंग फैन है वो हमारा साउंड कर रहा है। तो इस चीज़ को हम क्लीन करके हम टेस्ट करने वाला है, ये जो साउंड है वो हमारा सॉल्व हुआ या फिर नहीं। तो आप वीडियो में बने रहिए। तो मैं इसको पहले क्लीन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको मैंने अच्छे से यहाँ पर प्रॉपर इसको क्लीन कर लिया। देखिए यहाँ पर जितने से यहाँ पे हमारा डस्ट पड़ गया तो इस सारे डस्ट को मैंने यहाँ पे अच्छे से साफ़ किया और यहाँ पे जो एल्युमिनियम की जो हीट सिंक है इसको मैंने अच्छे से साफ़ किया। और देखिए यहाँ पर जो फ़ैन की जो यहाँ पे 2 स्क्रू लगा हुआ था, इन 2 स्क्रू को मैंने निकाल लिया। तो इसमें हमारा जो मेन प्रॉब्लम था वहाँ पर हमारा फ़ैन यहाँ पे साउंड कर रहा है। देखिए यहाँ पर चलने के टाइम तो देखिए यहाँ पर फ़ैन जो है वो हमारा नीचे यहाँ पे प्लास्टिक में यहाँ पे देखिए घस के हमारा चल रहा है। तो देखिए पहले मैं फ़ैन को यहाँ से निकाल लेता हूँ। देखिए यहाँ पर इसमें जो फ़ैन की यहाँ पर जो हमारा बुशिंग है वो हमारा यहाँ पे लूज़ हो चुका है। देखिए यहाँ पर ऐसे फ़ैन हमारा देखिए यहाँ पर ओपन हो रहा है, बंद हो रहा है। तो इस फ़ैन को मैं यहाँ पे रिप्लेस कर दूंगा क्योंकि यहाँ पर जो फ़ैन है ये मेरे पास अवेलेबल है। तो मैं इस फ़ैन को यहाँ पर रिप्लेस करने वाला हूँ। तो आप इस फ़ैन को रिपेयर करके भी आप उपयोग कर सकते हैं। आपके पास जो फ़ैन नहीं होगा तो मेरे पास फ़ैन अवेलेबल है, तो मैं इस फ़ैन को ही रिप्लेस कर लेता हूँ। तो देखिए इस टाइप का फ़ैन की बॉक्स आता है। तो यहाँ से मैं एक फ़ैन को यहाँ पर लगाने वाला हूँ। तो देखिए यहाँ पर इसकी जगह में मैं यहाँ पे नया फ़ैन यूज़ करने वाला हूँ। देखिए यहाँ पर मैं इस फ़ैन को यहाँ पे असेंबल करूँगा। देखिए यहाँ पर मैं स्क्रू को लगाऊंगा यहाँ पर। और यहाँ पर हम कंफर्म चेक करेंगे यहाँ पर हमारा फिर से हमारा यहाँ पर जो साउंड की प्रॉब्लम है वो हमारा आ रहा है या फिर नहीं। तो इस चीज़ को हम टेस्ट करेंगे पहले। अब यहाँ पर मैं फ़ैन को यहाँ पे कनेक्ट करूँगा। यहाँ पर जो कनेक्टर रहता है इसको हम यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पर जो फ़ैन चेंज करने के जो बिल्कुल आसानी से इसका जो फ़ैन है इसको आप रिप्लेस कर सकते हैं सिंपली। अब यहाँ पर कॉइल को मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। देखिए यहाँ पर पहले तो यहाँ पर जो हमारा कॉइल सेंसर लगा होता है इस कॉइल सेंसर को यहाँ पे लगाऊंगा। अब तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कॉइल को मैं असेंबल कर लिया। बाद में यहाँ पे स्क्रू लगाऊंगा।
तो देखिए यहाँ पर दूसरे स्टेप में हम यहाँ पे जो इसका जो कंट्रोल पैनल है इसमें यहाँ पे लगा के हम चेक करेंगे यहाँ पर जो फैन की साउंड है वो हमारा फिर से वैसे ही साउंड आ रहा है या फिर नहीं। तो यहाँ पर मेरे सामने इसका जो कंट्रोल पैनल है, तो इसके कंट्रोल पैनल की जो जैक है, डिस्प्ले कंट्रोल में जो जैक है इसको मैं यहाँ पे लगाऊंगा पहले। तो यहाँ पर मैंने जैक को यहाँ पे लगा लिया। अब यहाँ पर हम टेस्ट करेंगे यहाँ पर जो इंडक्शन से हमारा जो पहले जो साउंड आ रहा था, जो हमारा फैन से जो साउंड आ रहा था वो साउंड हमारा फिर से आ रहा है या फिर नहीं। तो मैं यहाँ पे इंडक्शन कुकर को यहाँ पे सप्लाई दे रहा हूँ। देखिए, तो आप कोई भी चीज़ रिपेयर कर रहे हैं तो आप इस चीज़ को चेक करने के लिए आप सीरीज़ में सप्लाई दीजिए इंडक्शन कुकर को। देखिए मैं यहाँ पर सीरीज़ में सप्लाई दे रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पर हमारा इंडक्शन हमारा ऑन हो रहा है। देखिए यहाँ पर मैं ऑन किया और फंक्शन दिया। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा फ़ैन जो हमारा पहले जैसे साउंड कर रहा था, लेकिन अब यहाँ पे हमारा जो सिंपली हमारा फ़ैन चल रहा है इसमें हमारा कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। देखिए आप, तो आप सुन सकते हैं यहाँ पर जो फ़ैन की साउंड है मैं अच्छे से आप लोगों को यहाँ पे सुना देता हूँ। देखिए यहाँ पर मैं इंडक्शन को फिर से ऑन कर रहा हूँ। देखिए फ़ैन की साउंड को मैं आप लोगों को सुनाने वाला हूँ। देखिए तो आप सुन सकते हैं बिल्कुल इसमें से कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। तो इसमें जो हमारा मेन प्रॉब्लम था वो हमारा जो फ़ैन है, फ़ैन की जो बुशिंग है वो हमारा ख़राब हो गया था। इसके कारण से यहाँ पर जो हमारा फ़ैन की से हमारा साउंड निकल रहा है। तो इस टाइप का फ़ैन को मैंने रिप्लेस कर लिया। इसके बाद यहाँ पर देखिए हमारा जो प्रॉब्लम है वो हमारा सॉल्व हो गया। तो आपको भी किस मतलब दिव्या कंपनी के इंडक्शन में हमारा जो ये मतलब नहीं, हमारा आपका जो किसी भी कंपनी का इंडक्शन कुकर हो और यहाँ पे जो कूलिंग फ़ैन से हमारा मतलब साउंड निकल रहा है, तो इस चीज़ को रिपेयर करने के लिए आप कई बार ऐसा होता है जो फ़ैन में थोड़ा सा ऑयल डाल के भी आप चेक कर सकते हैं जो फ़ैन है वो हमारा वर्किंग में आ जाता है। कई बार जो फ़ैन की हमारा जो बुशिंग है वो हमारा पूरे ख़राब हो जाता है। तो इस कंडीशन में आपको फ़ैन को रिप्लेस करना पड़ेगा। तो फ़ैन को रिप्लेस करके देखिए आपका जो एरर है वो सॉल्व हो जाएगा। तो आज के लिए इतना, मिलते हैं अगले वीडियो में। तो